करो, समझ गए। स्टार्ट है। अरे तेरी कब से स्टार्टिंग है? ओके, तो आज स्टार्ट ऐसे या ऐसे? ऐसे। वेलकम अगेन इन योर चैनल मैथ punj। अरे अब थोड़ा तुम लोग भी 2 मिनट चुप रहना, तो चुप रहना 2 मिनट बस, ज़्यादा नहीं, 2 मिनट। हो गया स्टार्ट? हाँ। ट्रैक्टर तो बंद हो गया लगता है, ठीक ना? चालू है, चलो हो गया, हो गया। तो या स्कूटी का आवाज़, हाँ बंद कर। चलने उलने का जो होता है ना, वो चप्पल वाला सब आ जाता है। हाँ, इधर जाने तो देखने तो उन लोगों ट्रिगोनोमेट्री। चलिए बंद करो, ये हो गया बढ़िया वाला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह मैथ्स के न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।